हाय गाइस, तो आप लोग का स्वागत है हमारे चैनल पे। ठीक है, आप जो है हमारे सिस्टम पे देख रहे हैं ना फाइल को, ये 3D फाइल है, 3D का मिरर है। ठीक है, आपको आज हम दिखाएंगे इसको सीएनसी राउटर पे कटिंग करके। ठीक है, ये देखिए आर्ट कैम में जो हमारा जो मिरर था ना, उसका लुक है 3D का। ठीक है, तो चलिए आपको फटाफट से कटिंग करके दिखाते हैं अपने सीएनसी राउटर पे।